नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा अपने YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, खर्राटे आना एक ऐसी समस्या है जो व्यक्ति खुद तो परेशान रहता ही है, लेकिन उससे ज़्यादा परेशान होते हैं उसके आसपास के लोग, परिवार के लोग। उस व्यक्ति की नींद तो डिस्टर्ब खुद की होती ही है, लेकिन आसपास के लोगों की भी जो है नींद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। खर्राटे आना एक ऐसी समस्या है जिसके कारण जो है व्यक्ति को मानसिक रूप से जो है प्रताड़ित भी होना पड़ता है, लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में जो रामबाण होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं खर्राटों की समस्याओं के लिए। अगर सही लक्षण देखकर हम अपने पेशेंट को सही लक्षणों के आधार पर ये मेडिसिन देते हैं तो डेफिनेटली उसके खर्राटों में आराम लग जाएगा। तो आइए दोस्तों, डिस्कस करते हैं खर्राटे की समस्या में काम करने वाली रामबाण होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में। दोस्तों, पहली होम्योपैथिक मेडिसिन्स की अगर बात करें तो दोस्तों लेमना माइनर होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों बहुत इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है खर्राटों की समस्याओं के लिए। लेकिन दोस्तों, ऐसे खर्राटे जो नेज़ल पॉलिप के कारण होते हैं, यानी नाक के अंदर का मांस बढ़ जाने के कारण अगर खर्राटे की समस्या होती है तो लेमना माइनर होम्योपैथिक मेडिसिन इस प्रकार के खर्राटों की समस्या में बहुत बढ़िया काम करने वाली होम्योपैथिक दवा है। दोस्तों, लेमना माइनर 30 पोटेंसी में आप अपने पेशेंट को दे सकते हैं और इसे वीकली अगर आप लगभग 3-4 महीने देते हैं अपने पेशेंट को तो आप देखते हैं कि जो ये नेज़ल पॉलिप की समस्या है उसमें भी आराम लगता है, साथ ही खर्राटे की जो समस्या है उसमें भी आराम मिलता है। इसके साथ ही जो नेज़ल पॉलिप की जो समस्या होती है इसके कारण जो है सांस लेने में दिक्कत होना, नींद का डिस्टर्ब हो जाना ऐसी समस्याएं जो हैं होती हैं। तो दोस्तों, नेज़ल पॉलिप के जो है ठीक हो जाने के बाद अच्छी नींद भी आने लगती है और नींद जैसा कि आप जानते हैं कि स्लीप के दौरान ही जो है हमारे बॉडी की जो रिपेयर का काम होता है, तो यहाँ पे लेमना माइनर लेने पर इसमें भी जो है बहुत बढ़िया आराम मिलता है। अब अगर हम दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन की अगर बात करें तो दोस्तों हिप्पोजेनियम होम्योपैथिक मेडिसिन इस प्रकार की समस्या में काम करने वाली बहुत बढ़िया दवा है। हिप्पोजेनियम एक नोसोड है होम्योपैथिक मेडिसिन में, जो अलग अलग सोर्सेस हैं। तो जो ये नोसोड सोर्सेस होते हैं उससे आने वाली होम्योपैथिक दवा है। स्पेशली बुजुर्गों में जो खर्राटे आने की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या होती है। ऐसे बुजुर्ग लोग जिन्हें कई वर्षों से जो है खर्राटे की समस्या से जो है पीड़ित हैं। इसके अलावा सांस से संबंधित समस्याएं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से संबंधित कई समस्याएं हैं। तो इन सभी समस्याओं को हिप्पोजेनियम होम्योपैथिक मेडिसिन दूर करने में सक्षम है। इसके अलावा खर्राटे की भी समस्या को दूर करने में ये एक सक्षम होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों, हिप्पोजेनियम होम्योपैथिक मेडिसिन स्पेशली सिफिलिटिक टाइप ऑफ डिसीज़ में काम करने वाली दवा है, चाहे वो ट्यूबरकुलोसिस से संबंधित केस हो, कैंसर से संबंधित केस हो। तो इस प्रकार की अगर डीप पैथोलॉजी है और उसके कारण खर्राटे आ रहे हैं तो हिप्पोजेनियम होम्योपैथिक मेडिसिन जो है इस पैथोलॉजी को भी ठीक करती है। इसके साथ ही जो है जो उसका आउटकम है खर्राटे आना उसको भी दूर करने में सक्षम होम्योपैथिक मेडिसिन है। और किसी भी एक अच्छे होम्योपैथिक चिकित्सक के मार्गदर्शन में आप ये होम्योपैथिक दवा ले सकते हैं और ये बहुत इफ़ेक्टिव काम करती है। तीसरी होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करें जो खर्राटों के लिए बहुत रामबाण दवा है दोस्तों, सिनकोना ऑफिसिनालिस यानी चाइना। दोस्तों, चाइना भी बहुत अच्छी होम्योपैथिक दवा है खर्राटों की समस्या को दूर करने में, स्पेशली बच्चों में। आपने देखा होगा कम उम्र के बच्चों को भी खर्राटे की समस्या होती है और वो लंबे समय तक पीड़ित रहते हैं इस समस्या से। और जब लोग उनको उनके खर्राटे के बारे में बताते हैं तो उसके कारण बच्चों को जो है मानसिक रूप से भी जो है प्रताड़ना झेलना पड़ता है। तो दोस्तों, छोटे बच्चों में अगर खर्राटे की समस्या अभी अभी शुरू हुई है तो चाइना 30 होम्योपैथिक मेडिसिन 2-2 बूंद उसे जो है रोज़ रात को 7-8 दिन 10 दिन आप लगातार देते हैं तो खर्राटों की समस्या में ज़रूर आराम
मिलता है। इसके बाद दोस्तों अगर छोटे बच्चों में खर्राटों की समस्या बहुत ज़्यादा पुरानी हो गई है तो चाइना 200 होम्योपैथिक मेडिसिन अपने पेशेंट को दे सकते हैं। वीकली जो है अगर हम लगातार जो है 2-3 महीने ये दवा देते हैं तो इससे भी बहुत बढ़िया रिजल्ट दोस्तों देखने को मिलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करूं तो ओपियम। दोस्तों ओपियम जो है ये भी बहुत जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ सिम्टम में असर करने वाली होम्योपैथिक दवा है। बहुत प्रसिद्ध होम्योपैथिक दवा है, चाहे वो कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो, चाहे कोमा की समस्या हो, हर प्रकार की बीमारियों में काम करने वाली दवा है। इसके साथ ही ये खर्राटों की समस्या में भी बहुत बढ़िया काम करने वाली दवा है और इसे भी जो है 200 पोटेंसी में वीकली हम अपने पेशेंट को दे सकते हैं और खर्राटे की समस्या में जो है निजात पा सकते हैं। अपने पेशेंट को जो है हम राहत प्रदान कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने आज डिस्कस की खर्राटे की समस्या को दूर करने में इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों हमने जो है ओपियम के बारे में डिस्कस किया, हिप्पोजेनियम होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस किया, लेमना माइनर के बारे में डिस्कस किया और चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस किया। देखा कि कैसे अलग अलग पैथोलॉजिकल कंडीशन के कारण खर्राटे आते हैं और ये अलग अलग होम्योपैथिक दवाइयाँ जो है अलग तरीके से कार्य करती हैं। तो दोस्तों हमारे जो वीडियोस होते हैं वो आपको होम्योपैथी के बारे में जो है जागरूक करने के उद्देश्य से और होम्योपैथी के बारे में आपकी जो आशंका है उसको दूर करने में जो है इसलिए बनाए जाते हैं जिससे आप होम्योपैथी के प्रति जागरूक हो सकें, उसका लाभ ले सकें। आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से संपर्क करें और उसके जो है गाइडेंस में उसके अकॉर्डिंग होम्योपैथिक मेडिसिन लें। एक अच्छा होम्योपैथिक डॉक्टर, फैमिली डॉक्टर अगर आपको मिल जाता है तो ये आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होता है। आजकल ऑनलाइन कंसल्टेशन भी अवेलेबल है, आप ऑनलाइन भी कंसल्टेशन डॉक्टर से कर सकते हैं। मेरा ये सुझाव है कि किसी प्रकार की दवा आपको डॉक्टर के गाइडेंस में लेना चाहिए, सेल्फ मेडिकेशन से बचना चाहिए। उससे क्या होता है, सेल्फ मेडिकेशन लेने से आपको जो डिसीज़ है उसके अकॉर्डिंग जो है दवा नहीं मिल पाती और आपकी बीमारी धीरे धीरे बढ़ सकती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर जो है कमेंट करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि हमारी ये कोशिश है कि हम डेली आपके लिए नई जानकारियाँ लेकर आएँ जिससे आप और आपका परिवार स्वस्थ रहे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।